तो भाई चेक करो, ये मेरे पास आया था आईफोन 13 प्रो मैक्स। इसका जो भाई प्रॉब्लम है वो है बैक ग्लास। तो देख सकते हैं इसका बैक ग्लास है जो गोल्ड कलर का पूरा टूटा हुआ है। तो भाई इस वीडियो में इसका हम बैक ग्लास चेंज करेंगे और पूरा फिटिंग के साथ हम आपको दिखाएंगे और क्या प्राइस होने वाला है ये भी हम आपको बताएंगे। 13 प्रो मैक्स गोल्ड कलर का भाई। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा भाई, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। तो देख सकते हैं जो हमारा बैक ग्लास था वो फटाफट हम बाहर निकाल लेते हैं और उसके बाद इसमें हम नया बैक ग्लास सेम टू सेम सेट करेंगे, आपको पूरा वीडियो में दिखाएंगे। तो भाई वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर किसी भी भाई को भाई आईफोन का, सैमसंग का, हुआवी का कोई भी मॉडल का कोई भी तरीके का काम करवाना है, डिस्प्ले, बैटरी, कोई भी प्रॉब्लम है भाई, ओरिजिनल चाहिए, हाउसिंग वगैरह, तो हमसे कांटेक्ट करें। हमारा नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले हमारा जो ये है ग्लास पुराना पूरा हम इसको बैक पैनल को बाहर निकाल लेते हैं और उसके बाद इसको अच्छे से क्लीन करेंगे और फिर इसमें हम नया बैक ग्लास सेट करेंगे। तो भाई फटाफट इसका जो बैक ग्लास है वो हम निकाल लेते हैं और फिर हम आपको पूरी फिटिंग करके दिखाते हैं। तो चलो फिर फटाफट इसको निकाल लेते हैं, फिर हम आपको पूरा फिटिंग करके दिखाएंगे और क्या इसका रेट होने वाला है वो भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो एंड तक बने रहिएगा। तो भाई अभी चेक करो, हमारा जो बैक ग्लास था वो पूरा निकाल दिया हमने। अब इसमें जो भी ग्लू लगा है वो हम फटाफट क्लीन कर लेते हैं अच्छे से और उसके बाद इसमें जो है नया बैक ग्लास हम लगाएंगे। तो अगर किसी भाई को भाई आईफोन का कोई भी मॉडल का बैक ग्लास चेंज करवाना है तो हमसे कांटेक्ट करें। हमारा नंबर भाई आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर किसी भाई को भाई आईपैड का टच वगैरह, डिस्प्ले वगैरह चेंज कराना है तो वो भी कांटेक्ट करें, नंबर हमारा डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो अभी देख सकते हैं जो हमारा आईफोन 13 प्रो मैक्स था, तो भाई उसका हमने जो बॉडी पे जितना भी ग्लू है वो आपको बैक ग्लास का पूरा अच्छे से क्लीन करना है ताकि आपकी जो फिटिंग है वो बहुत बेहतरीन आएगी। अगर आप अच्छे से क्लीन नहीं करेंगे और फिर बैक ग्लास लगा देंगे तो भाई बहुत जल्दी टूट जाएगा। तो देख सकते हैं जो हमारा भी 13 प्रो मैक्स था, हमने इसका जो भी जितना भी ग्लू है साइड का पूरा अच्छे से क्लीन कर रहा हूँ ताकि इसका जो फिटिंग है वो एक नंबर की है। देख सकते हो जो हमारा भी ग्लास था लगभग क्लीन हो चुका है। तो अभी भी हमको अच्छे से क्लीन कर लेना है, इसका जितना भी ग्लू है वो हटा लेना है। तो पूरा ग्लू हटा लेते हैं और उसके बाद इसमें नया ग्लास फिट करेंगे। तो भाई इसका जो प्राइस होने वाला है वो बहुत ही कम होने वाला है। ये मैं आपको 13 प्रो मैक्स का ग्लास ओनली 2500 रुपये में यानी 2500 में 13 प्रो मैक्स का ग्लास लगा के देंगे। अगर किसी भाई को भाई आईफोन 13 प्रो मैक्स का ग्लास चेंज करवाना है तो हमसे कांटेक्ट करें, हमारा नंबर जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देख सकते हो जो हमारा भी ग्लास था वो पूरा ओके हो चुका है और इसको हम ग्लू लगा लेते हैं और फिर बंद कर देते हैं। तो भाई आईफोन 13 जो प्रो मैक्स का ग्लास है वो वारंटी के साथ लगाएंगे। 6 महीने की कोई भी दिक्कत टूट जाता है तब भी हम बदल के आपको देंगे। तो देख सकते हो जो हमारा भी ग्लास था वो लग चुका है। तो भाई किसी भाई को भाई आईफोन का कोई भी मॉडल का काम करवाना है तो हमसे कांटेक्ट करें। और हम आईफोन ग्लास भाई लेज़र से निकालते हैं, गर्म करके नहीं निकालते हैं, हमारे पास लेज़र से निकालते हैं। तो भाई उम्मीद करेंगे आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। भाई वीडियो अच्छी लगी है तो भाई वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।
तो भाई फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी देख सकते हैं जो हमारा iPhone 13 Pro Max था पूरा ओके है। तो भाई फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो को लाइक करें।